Hey guys, आज चाहिँ म मुगलाम भिडियो बनाउनु गइरहेको छु। सो पानी चाहिँ बोइल गर्नु लागिराखेको छु। दही चाहिँ हाम्रो किचन चाहिँ यस्तै छ, ब्याकग्राउन्ड चाहिँ इग्नोर गरिदिनु होला। पानी चाहिँ अलरेडी बोइल भइसकेको छ, त्यही भएर मैले करेन्टलाई एड गरेको। यहाँ हाम्रो जुस, यहाँ हाम्रो करेन्ट नुडल्स, यहाँ हाम्रो झालमुरी रेडी भइसकेको छ। सो हामी चाहिँ अब खानेवाला छ। म र बहिनी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। हेलो गाइस, मेरो सिस्टर चाहिँ आज मुकबाङ भिडियो बनाउनु गइरहेछ। सो लास्ट तक हेरिदिनु होला। र हामी चाहिँ अब खाना गइरहेछ। ल खान त अब त्यसो भए पहिला खाना जुस। यस। दामी। एउटै थालमा हो, फेरि नुडल्स चाहिँ चिसो भइसक्यो होला। जसले पिरो खान सक्दैन त्यसले कम्पिटिसन गर्दैछ है। लु त जानु सक्छ ल उहाँ मेरो मम्मी भेट्यो। मम्मीलाई भेटिरहेछ। कपी रहेछ। पिरो छैन। पिरो छैन, कस्तो पिरो छ? यस्तो नबिसा खाइदिन्छु। यो त करेन्ट करेन्ट। पिरोलाई पिरो लाग्नु छ मम्मी। हामीले 50 वटा खोर्सानी खान्छ। हाम्रो घरमा चाहिँ पिरो खानु मात्रै सजिलो परेर। रन हाल्नु पर्छ। अस्तिको भिडियोमा चाहिँ अन्डा खान्छु भनेर। अच्छा मान्छेको बिमानी अनि भोक लागेको छैन खाना भन्दै थियो एकदम के गउँदै बेसी बिरायो यो आमाले चाहिँ के भनिरहेछ न, यो नानीहरूको च्यालेन्ज हो। प्रियास होइन, गोस्ट पेपर लिएर आऊ। त्यो खाएर म मात्रै जान्छु होला। म जाँदिनँ। नानीहरूको च्यालेन्जमा पिरो भयो भने त म पिरो खानु बाटो जाँदैन। दुईटा चम्ची भन्नु पर्छ। के अन्डा खाइदिनु मेरो त खानु बाबा बस्नु। यो कट गरिदिनु। अन्जिलो घामले सब कराउँछ मम्मी त। राख्दै बुनुलाई। त्यसमा पुरा भइसक्यो गर्नु पर्ने रहेछ नि। मस्त खानु गाइस यसरी। यस्तो बिरो के हैन मेरो लागि। बिचारा मेरो आमाले चाहिँ खानु हुँदैन नि त। त्यो पनि हेरिरहेछ। अनि खायो बिस्कुट गोस्ट पेपर ल्याउनुपर्छ मलाई पिरो लगाउनुको लागि। गोस्ट पेपर र चिया हल्का हल्का सिलाउँछु। त्यो पिरो भयो। हौ ममा यस्तो पनि मुखमा हुन्छ अहिले स्नाउले। मुखमा भनेको जे जे खायो। यस्तो खानु लिएर दुखी भएको। पिरो भयो म नै बेला भएको मलाई झन् रिस उठ्छ पिरो भयो भने। त्यो चाहिँ छैन पिरो भयो खानु सक्दैन यो चाहिँ नुको। र मान्छेलाई सिकाउँदा कस्तो खानुपर्छ भने आफूले पनि खाइसक्नु आँटिसक्यो। सिकाउनु भन्दै के त प्रोलाई सिकाउँदा पिरो भयो अरे केही छैन यसमा। यस्तो नुबहरूले खान्छ। प्रोहरूले खानु भनेको चिया गोस्ट पेपर। दिनु दिदी उमेरमा चाहिँ सानो सारा गफ चाहिँ ठुलो दिन्छ। पिरो खानु भने त ल ल अलिकति बक्न फेरि खाना काम बनाएर आइले हो कसले आधा किलो दिन्छ मिठी माछा छ कसो सबका पिरो छ। अमीर लोग ऐसे ही खाता है ऐसा करके ऐसा। बहुत दिखा है। कुछ भी नहीं हुआ। मेरा सिस्टर तो वाटर प्रोडक्ट है ना, इसलिए बहुत खाती है। कुछ भी नहीं हुआ। मेरे को तो बहुत दिखा लगा है, इसलिए मैं हमेशा दूसरे की खानु मात्रै दुई घाँस मेगी खानु मात्रै डल्दै हो न। मेरा सिस्टर डाइटिंग करती है ना, उस टाइम पे राइस तो थोड़ा खाती है। मैगी खाने का टाइम में मुझे भी फास्ट खा रही है। राइस अच्छा नहीं होता है। आप लोग भी बताओ, नूडल्स से तो राइस अच्छा है ना? नूडल्स टेस्टी होता है, राइस टेस्टी नहीं होता। इसको बनाने नहीं आता है, शादी से टेस्टी नहीं लगता है। राइस किसको टेस्टी लगता है? सब्जी टेस्टी लगता है, राइस किसी को टेस्टी नहीं लगता है। मेरा फेवरेट राइस है, रोटी बनाने में अच्छा नहीं लगता है। नूडल्स तो मैं कभी कभी खाती हूँ। ऐसा खाना चाहिए। क्या तीखा तो बिल्कुल नहीं है। एक हमको ये लेना है। ये पकाउनु भएको इतना तीखा है राइस, इसको तेल भी तीखा नहीं लग रहा है। कुछ भी नहीं है।
किसी ने महीने लगा तो बोले कैसे पड़े बोले हैं मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ मजा आया दूर धीरे दो कि बेटा काम जाओ मैं लो एक काटा दूसरा लेगा ये पूरा मैंने इसको मैंने पैसा वेस्ट करता है बिल्कुल भी खा लिया बात तो मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ ना करो जैसे कि तेसी उम्मीद का चल मुझे कौन सी नंबर दिखा दी है बट्टा बट्टा ना कौन सी नंबर बहुत ही खाया मुझे नहीं दाइती था मेरे शिष्य को पता नहीं कि बहुत टेस्टी लगता है क्योंकि इसमें बाहर का मिर्ची डाला है मिर्ची तो बाहर होता है ना क्या अंदर का मिर्ची खाया इसमें बाहर का मिर्ची ग्रीन मिर्ची डालना चाहिए ग्रीन चिली हमारा घर पे नहीं कैसे रहेगा अभी फिर कल निकालती हूँ पूरा खरीद के लगाया ना बाजार से तो वो थोड़ी ना लाल मिर्ची होगी ना तो घर में थोड़ी उगाया है बहुत सारा पैसे इसको लहसुन लगा खाने का ना ये बाहर का मिर्च डाला इससे अच्छा यही था इसमें कश्मीरी मिर्च ये इसका चैनल में आएगा कौन सा चैनल मुझे भी नहीं मालूम मुझे तो सिर्फ खाने को मिला मैं खा लिया ये बहन दुश्मन है मेरे को खाने को देगा फिर मैंने खाएगा ना क्यों नहीं खाएगा दबा के खाएगा इसका बात कोई नहीं कर लेना मत करना हम लोग का फेवरेट होता है जल में वही ना देना मैं कितना बोलूं पड़ा जाएगा गाइस मेरा पेट भर गया इसी लड़के मुंह बंद करेगा मेरी माँ क्या कह रही पता है मुंह बंद में तो लोग जल्दी जल्दी खाता है ना ऐसे बोले खाता है पर वो लोग इधर करते हैं ना ऐसे जल्दी जल्दी खाया हुआ 20 करेगा इसमें दिखाता है मुझे तो पता नहीं